This video is made for entertainment purpose only. It doesn't mean to hurt any. And don't take it seriously. So hey guys, welcome back to my new video. I hope सारे बढ़िया होंगे. So guys, ये देखो भाई कौन बैठा आज. अक्षय द स्ट्रीट राइडर. भाई चेहरा दिखाओ इधर. तो guys, बहुत शर्माता है, इसको छोड़ो. और ये लगे अपने बीस्ट RS 200 और अपना ड्रैगन. सो अभी एक चीज़ दिखाता हूँ. इसने मेरे से बाद ये बाइक ना, और चौथा टायर है इसका, ये चौथा. और ये मेरा भी एक बार डलवाया मैंने, और ये अभी इसने थोड़े टाइम पहले डलवाया, मेरे से बाहर डलवाया. और ये चेक करो इसकी हालत, देखो भाई ख़त्म हो चुका टायर. और मेरा अभी भी कितना बचा है. तो पता नहीं कैसे चलाता है यार बाइक. ये देखो क्या कर रहा है. और ओहो ओहो, कौन सा बैगन कहाँ जा रहा है. गाइस तो गाइस आज का मौसम देख सकते हो, बहुत ज़्यादा ठंड है यार. आज बारिश वाला मौसम है एकदम, और बारिश भी लग सकती है. तो ये चेक करो भाई अपने बीस्ट. तो अभी जा रहे हैं हम एक छोटी सी राइड के लिए चिंतपूर्णी वाली साइड. और लेट्स गो ब्रो. सो गाइस अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो. लेट्स गो गाइस, चलो अभी चलते हैं. सो गाइस लेट्स गो. सो गाइस अभी इधर रुकते इसने पेट्रोल डलवाना है. गाइस ये तो अपना चैनल सब्सक्राइब करवा ला पेट्रोल पंप वालों से. देखो तो भाई चेक करो भाई, बैक फायर मार रही है, थोड़ा थोड़ा मारती है बैक फायर ये. तो गाइस अभी टाइम हो चुका है 11:48 और 1-1:30 बजे तक वापस आ जाएंगे. इधर काम लगा हुआ था हाईवे का. आज नहीं है ट्रैफिक, कल परसों जब आया था ना मैं तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था. एक साइड से बना दिए, तो अभी एक साइड का कंप्लीट कर दिया इन्होंने, अभी दूसरे साइड का करना है. ये देखो, ये एक साइड इन्होंने ब्लॉक्स वगैरह डाल दिए ना, अब इस साइड का करेंगे, फिर ठीक हो जाएगा, फिर नहीं होगा कोई भी इधर तकलीफ किसी को भी. तो बढ़िया, ये ब्लॉक्स अच्छे रहते यार. तो गाइस ब्यास रिवर अपनी क्या लग रही है इस टाइम. पानी कम हो गया इस बार, पहले पूरा भरा हुआ था गाइस, पूरा इतना ज़्यादा पानी था ना. इस सीजन में बहुत ज़्यादा पानी था इसमें. आज बहुत टाइम के बाद थोड़ी हाइट पर राइड कर रहे हैं, बट इतनी भी नहीं करेंगे, थोड़ा कंट्रोल में चलेंगे. जितनी बाइक कंट्रोल हो जाएगी उतनी ही करेंगे, ज़्यादा नहीं भगाएंगे. और आपको भी यही सजेस्ट करूँगा, जितनी कंट्रोल कर सकते हो उतनी चलाओ बाइक. और बाकी अगर नहीं कर सकते कंट्रोल तो भाई धीरे चलाओ. धीरे क्या, जितनी कंट्रोल कर सकते हो उतनी. तो गाइस फाइनली अभी पहुँच चुके सुनहेत. भाई
लीनिंग लीनिंग दिखा दे। भाई इधर पानी गिरा था और बाइक स्लिप होती है यार। हर बार इधर पानी गिरा था, हर बार इस मोड़ पे। गाइस अभी पहुंच चुके हम ढलियारा। तो गाइस अब होगी लीनिंग। ओ भाई बाइक कुछ ज़्यादा ही शार्प कॉर्नर था इधर, थोड़ा संभल के करने पड़ते यार। एक तो ये स्पीड ब्रेकर्स डाल दिए हर जगह पे, देखो यार बहुत गंदे लगते हैं मुझे ये। होते तो बताई के नहीं है बट भाई ओ ये देखो यार स्पीड ब्रेकर्स भी नहीं देख रहा है भाई। चेन बहुत साउंड कर रही है और यार कसम से अभी तक वो पार्ट नहीं मिला ना मुझे भाई। चेन की ऐसी तैसी हो चुकी है। ओ भाई सब्जेक्ट अच्छा लगता है। बैगन। भाई ये कहाँ रह गया अब भाई। चेन की साउंड सुन रहे हो यार क्या ही मजा आ रहा है यार। ओ भाई थोड़े शार्प कॉर्नर से ज़्यादा ही शार्प है कुछ। RS 160 यार गाइस। ओ भयंकर का रिएक्शन खतरनाक है।
थोड़ा सा आगे तक जाएंगे, उसके बाद चलते हैं वापस। तो गाइस लीन चेक करो भाई, पूरा टायर यूज़ हो चुका है, इतना टायर पूरा सॉफ्ट हो चुका और गर्म। मज़ेदार यार, मज़ा आ रहा था। और ये व्यू देखो। तो गाइस ये पूरा जा चुका है यार। पिछले टाइम हम आए थे ना तो ऊपर तक था ये पूरा आधा, उधर बाइक खड़ी करी थी हमने इसके ऊपर, तो अभी पूरा जा चुका है नीचे तक। तो गाइस लेट्स गो, अभी चलते हैं इधर से। अभी चला रहे हम RS भाई। क्लच बहुत नज़दीक है यार इसका, तो अभी लीनिंग करते हैं इस पर। तो गाइस ये वाली बाइक है ना, थोड़ी भारी भारी फील होती है आगे से। बाइक में ना ऐसी फीलिंग आ रही है इस टाइम, पावर बहुत है यार इसमें, मज़ा आता है। लग जा रही है यार 100-110। तो गाइस इधर चलते हैं अंदर वाली साइड, इधर अच्छी लोकेशन है। तो ये लोकेशन चेक करो भाई, आजा आके आजा। तो गाइस ये काफ़ी बड़ी लोकेशन है। इधर रुकते थोड़े, अभी वीडियो कर लेते हैं एंड पहले, और फिर इधर थोड़ी सी रील्स वगैरह शूट करेंगे, वो मेरे इंस्टाग्राम पे मिल जाएंगे आपको देखने के लिए। तो ये रही रेक्सा, और काफ़ी मज़ा आया यार इसको चला के भी। ये एंजल आइस चेक करो इसकी, क्या लगती है प्यारी। एक टाइम पे अपनी ड्रीम बाइक थी यार ये, बट नहीं ले पाया इसको। फिर अपना ड्रैगन आ गया अपने पास, कोई नहीं चला लेते हम इसको भी, ये भी अपनी है। तो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। सो इसी के साथ वीडियो करते हैं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय गाइज।